हेलो फ्रेंड, नमस्ते। कैसे हैं आप लोग। आज अदरक का कैंडी बनाने जा रहे हैं जो सर्दी के मौसम में बहुत ही लाभदायक होता है। सर्दी खांसी में ज़्यादा यूजफुल होता है ये ऐसा मतलब खाने में लगता है बच्चे बूढ़े कोई भी खा सकते हैं। खाने से मना नहीं कर सकेंगे बच्चे भी। ऐसे बच्चे अदरक का कोई भी चीज़ खाने में थोड़ा हिचकिचाते हैं। इसमें जो सामग्री यूज करेंगे 200 ग्राम अदरक लिए हैं और 200 ग्राम यहाँ पे गुड़ लिए हैं। इसको चाकू से छोटा छोटा पीस में काट लिए हैं। और इसमें ड्राई फ्रूट्स भी डालेंगे तो यहाँ पे 10 पीस लगभग काजू लिए हैं, बादाम लिए हैं लगभग 10 पीस, थोड़ा सा मूंगफली लिए हैं। और इसमें थोड़ा सा मसाला भी यूज करेंगे, हल्दी है और ये मरीच का पाउडर थोड़ा सा है। हल्दी ज़्यादा ही लाभदायक होता है कोई भी चीज़ में। और थोड़ा सा नमक डालेंगे चटपटा के लिए। ये चीनी का पाउडर है, थोड़ा सा लिए हैं। इसमें लास्ट में कैंडी का कोटिंग करेंगे। ये मेन पाउडर है, इससे ज़्यादा अच्छा लगेगा देखने में भी, खाने में भी। बच्चे ज़्यादा पसंद करेंगे ये लगने के बाद। ये जो अदरक है इसको चाकू की सहायता से छिलका निकाल लेंगे, इसका ऊपर का जो है। अदरक का छिलका हटा दिए, इसको छोटा छोटा पीस में काट लिए। अब इसको ग्राइंड करेंगे। अदरक को ग्राइंड कर लिए हैं। अब इधर जो ड्राई फ्रूट्स लिए थे इसको थोड़ा सा रोस्ट कर लेंगे, फिर इसको भी ग्राइंड करेंगे। थोड़ा सा दरदरा रखेंगे इसको। ये ड्राई फ्रूट्स हल्का सा भून के निकाल लिए हैं। इसको तब तक ठंडा होने देते हैं, तब इसको थोड़ा सा ग्राइंड करेंगे। यहाँ पे कढ़ाई में गुड़ दे रहे हैं और ये जो पेस्ट बना के रखे हैं अदरक का, ये दे के लगभग 5 मिनट तक फुल हीट पे उसको चलाएंगे। यहाँ पे लगभग 5 मिनट भून लिए हैं। अब इसमें मसाला जो रखे थे ये दे देते हैं, मरीच और हल्दी का पाउडर। और ये नमक थोड़ा सा रखे थे, ये नमक भी डाल देते हैं यहाँ पे। इसको मिला लेते हैं अच्छा से। ये ड्राई फ्रूट्स रखे थे इसको भी इसमें डाल देते हैं। इसका बना लिए थे पेस्ट जैसा, थोड़ा सा मोटा। यहाँ पर ये बन चुका है। गैस को बंद कर देते हैं। 5 मिनट इसको ठंडा होने देते हैं, फिर इसको कैंडी के शेप में इसको बनाएंगे गोला गोला करके। अब ये गरम है तो हाथ जलेगा। यहाँ पे ये ठंडा हो चुका है, हल्का गरम है, तो इसको हाथ में घी लगा लगा के गोला बनाएंगे। जितना छोटा बड़ा गोला चाहिए उसके हिसाब से इतना छोटा हम बनाए हैं। यहाँ पर इसको कैंडी के शेप में बना लिए हैं। यहाँ चीनी का पाउडर रखें, इसमें इसको मिलाते हैं। इसको अच्छे से यहाँ मिला लेते हैं। अदरक का कैंडी बनके तैयार है। आप लोग भी बनाइए, खाइए, बच्चे को खिलाइए। सर्दी में बहुत यूज़फुल होता है ये। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब माय चैनल। थैंक यू।